हाल ठीक ठाक हो? लो जी वीर जी शौक करो तो फिर राबता करो, माशाल्लाह शौक कर लो। जिन्हों चाहिए वही बंदा राबता करे। 22 तरीक की वीडियो 23 तरीक की वीडियो माशाल्लाह शौक करो। गोल्डन कबूतर माशाल्लाह परवादा इन्हां दियां शामां दियां कंधां तक ने, ठीक है। डेरे के कबूतर ने, ठीक है। माशाल्लाह शौक कर लो तो फिर राबता करो। जिन्हों चाहिए ने परिंदे वही बंदा राबता करे। चस्का पाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। माशाल्लाह वेखो सैद कबूतरा दे तगड़े कबूतर जिन्होंने चाहिए ने पुट के सर करन। माशाल्लाह पुटे नहीं है कबूतर, है गोल्डन कबूतर। देखो आप कबूतर दसते हैं अपना, ठीक है। शौक कर लो तो राबते फेर करो। जिन्होंने चाहिए ने राबता वही बंदा करे तो चस्का पाल्टी परहेज करे। 35 कबूतर का सैट है वे। जड़ी शै वीडियो च वहानी है देनी हो, ये धोखा फ्राड कोई नहीं। जड़ा करेगा धोखा होइएगा औखा। शौक कर लो कबूतरों का माशाल्लाह तगड़े कबूतर जिन्होंने चाहिए ने 35 पीस। माशाल्लाह शौक करो। कलरदार ते रंगीन कबूतर ने 600 रुपये पर ने, 600 रुपये फाइनल ही देने ने। जिन्हें लैने होंगे राबता वही बंदा करे। चस्का पाल्टी परहेज करे। तगड़े कबूतर जिन्होंने चाहिए ने वही बंदा राबता करे। चस्का पाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। नंबर 0320 62 41 254। माशाल्लाह परिंदे वेख लो ते राबते फेर करो। जड़ी शै वहानी है देनी हो, ये धोखा फ्राड कोई नहीं। नंबर 0320 62 41 254।